पूर्णिया के समाहरणालय सभागार में खसरा रूबेली टीकाकरण को लेकर एक कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस मौके पर जिला पदाधिकारी ने बताया कि नियमित टीकाकरण के साथ इसको भी शामिल किया जाएगा, साथ ही कार्यक्रम की 100% सफलता सुनिश्चित की जाएगी। के द्वारा भी कुछ स्पेशलिस्ट कार्यक्रम किया गया है और उनमें से कुछ ने ज्वाइन भी किया है। अभी अनुमति में मैंने देखा है कि एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट पेडियाट्रिशियन ने ज्वाइन किया भी। आज के दिन में बलवंती में हमारे पास 2 पेडियाट्रिशियंस हैं, वहाँ पर डेली हम लोग पेडियाट्रिक ओपीडी चला रहे हैं और कुछ लोग ज्वाइन करेंगे। अभी उनकी नियुक्ति की गई है और साथ में आप लोगों की खबर में देखिए ओवरनाइट आ नहीं सकते हैं। MBBS के बाद 3 साल का कोर्स होता है, तो हम लोग सभी लोग अवगत हैं कि स्पेशलिस्ट की कमी है और विभाग के द्वारा इसके लिए निरंतर प्रयास किया जा रहा है कि किसी प्रकार से हम लोग जितने भी इच्छुक लोग हैं उनको भर्ती करके उनको अपने स्वास्थ्य केंद्रों में उनको भर्ती करें। एक 2 सप्ताह में सभी बच्चों को टीकाकरण किया जाएगा। स्थल हमारा स्कूल आउटरीच और जितने भी अस्पताल हमारे हैं रजिस्ट्रेशन साइट और मोबाइल टीम के द्वारा हम अपने एक अस्पताल के लिए और 2-3 आउटरीच जहाँ जहाँ हमारे वैक्सीनेशन होंगे उसके लिए AEFI टीम प्रतिकूल प्रभाव पड़ते हैं, उसके लिए हमारी मेडिकल टीम तैनात हो गई है। हमारे टोटल 5 बच्चे समूह हमारे में 12,25,000 तो हमारे स्कूलों में हों जहाँ हमारे ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं। उसके बाद आउटरीच सेशन पर टीचर सेंट्रिक साइट पर होंगे। उसके बाद कुछ ईंट भट्टे या बड़े बड़े निर्माण जहाँ हो रहे हैं।